मित्रों नमस्कार। आज मैं आप सबों के बीच एक ऐसी व्याधि का चर्चा करने जा रहा हूं जिससे बाल वृद्ध, स्त्री पुरुष, बच्चे सभी लोग प्रभावित होते आए हैं और वह समस्या है खांसी की। खांसी से संबंधित समस्या आम जनों को हर ऋतु में कमोबेश पाई जाती है, जिसमें वर्षा ऋतु, शीत ऋतु एवं ग्रीष्म ऋतु और मौसम के परिवर्तन के समय यह व्याधि व्यापक रूप से समाज में फैलती है। हर व्यक्ति कमोबेश इससे प्रभावित होता है। वह है खांसी, कुकुर खांसी, दम्मा एवं इसके रूप जब विकृत हो जाते हैं तो उसे निमोनिया भी कहते हैं, जिसमें मंद मंद ज्वर भी होता है। मित्रों, इस व्याधि से बच्चे और वृद्ध ये दो ज़्यादा प्रभावित होते हैं। व्याधि जब विकृत रूप धारण कर लेती है तो मृत्यु तक प्राप्त हो जाता है। अतः इसकी कुछ सावधानियां, कुछ आयुर्वेद औषधि का हम चर्चा करेंगे। मित्रों, जब इस प्रकार की समस्या आम जन के मध्य जब फैलती है और जब निमोनिया में कन्वर्ट हो जाती है तो छाती में कफ का संचय अधिक हो जाता है और जब तक यह संचय बना रहता है तब तक अनेक तरह के उपद्रव उत्पन्न होते रहते हैं। मित्रों, खांसने पर यह कफ बदबूदार, पीला या रक्त वर्ण का भी होता है। इसे अगर शीघ्र नहीं निकाला जाए तो व्यक्ति काफ़ी परेशान हो जाता है, बेचैनी हो जाती है, लगातार खांसी होती है, आज किसी भी करवट व्यक्ति को चैन नहीं मिलता है। अतः इस बदबूदार, पीला और चिकना कफ को निकालने के लिए सीतोपलादी चूर्ण एवं श्रृंग भस्म मधु या घी में मिलाकर सेवन करना चाहिए। इस औषधि के सेवन करने से कफ निकल जाता है, ढीला होकर के निकल जाता है। खांसी होने पर मुख के द्वारा या गुदा मार्ग के द्वारा मल विसर्जन के समय यह बाहर हो जाता है। यदि हृदय या फेफड़े पर इन्फेक्शन हो गया हो तो श्रृंग भस्म के साथ थोड़ी थोड़ी मात्रा में रस सिंदूर नामक औषधि को मिलाकर देना चाहिए। इससे भी काफ़ी आराम मिलता है। कभी कभी रोगी को रोग में फेफड़े में जल का जमाव भी हो जाता है। इस परिस्थिति में भी इसका प्रयोग बहुत ही सुंदर होता है। हृदय रोग में श्रृंग भस्म के प्रयोग से भी अच्छा लाभ होता है। विशेषकर कफ के उत्पन्न होने वाले हृदय रोग में श्रृंग भस्म देने से हृदय में जमा हुआ कफ पिघलकर बाहर आ जाता है। हृदय में किन्हीं कारणों से कमजोरी आ गई हो तो सीतोपलादी चूर्ण श्रृंग भस्म मिलाकर मधु के साथ देने से वह कमजोरी भी दूर होती है। मित्रों, जब कफ ज़्यादा निकल रहा हो ऐसी स्थिति में दूध का सेवन भी नहीं करनी चाहिए। यहाँ तक कि टीबी के प्रथम स्टेज पर भी अगर सीतोपलादी चूर्ण श्रृंग भस्म मिलाकर दिया जाए तो उसमें भी लाभ होता है। सर्दी जुकाम
कि नवीन अवस्था में नाक से पानी का अधिक गिरना, सिर में दर्द, आँखों एवं पलकों का भारी होना, नाक से श्वास न लेकर मुंह से श्वास लेना, कुछ कुछ बुखार वगैरह भी रहना, ये सब लक्षण होते हैं। यह बीमारी बहुत भयंकर रूप धारण कर लेती है मित्रों, क्योंकि जुकाम रुक जाता है तो खांसी की उत्पत्ति हो जाती है, और खांसी ऐसा रुग्ण रूप धारण कर लेती है कि कभी कभी यह टीबी के प्रथम चरण में भी प्रवेश कर जाता है। इस रोग के प्रारंभ में ही दूर करने के लिए श्रृंग भस्म का प्रयोग अवश्य करना चाहिए। इस भस्म के प्रयोग से मस्तिष्क में रुकी हुई रक्त पिघल कर निकल जाती है और जुकाम भी शीघ्र ठीक हो जाता है। बढ़े हुए कफ श्वास नलिका में इस तरह प्रवेश किए हुए रहता है कि श्वास लेने भी कठिनाई होती है। खांसी आने पर, सफ़ेद और पतला कफ निकलने पर कुछ देर के लिए शांति मिल जाती है, किंतु फिर पूर्ववत ही हालत हो जाती है, जिसमें रोगी बहुत घबरा जाता है। ऐसी स्थिति में श्रृंग भस्म एवं त्रिकटु चूर्ण मिलाकर मरीज को देना चाहिए। ऊपर से तुलसी की पत्ती और काली मिर्च की चाय भी देते रहने से बहुत अच्छा लाभ होता है। मित्रों, इन दिनों बड़ी बड़ी कंपनियां हॉट सिप के नाम से पेय पदार्थ बनाती है, वह भी इस खांसी में काफ़ी आराम देता है। इसका सेवन दिन भर में कम से कम 2 से 3 बार आप कर सकते हैं। कफ के निकालने के लिए मिश्री का अनुपान और कफ को सुखाने के लिए मधु या पान के रस का अनुपान देना चाहिए। निमोनिया में गोदंती हड़ताल भस्म 2 रत्ती, सिंह भस्म 1 रत्ती एवं सीतोपलादी चूर्ण 5 रत्ती मिला करके देना चाहिए। हृदय की अगर वेदना हो तो हृदय शूल में श्रृंग भस्म 1 रत्ती मक्खन के साथ देना चाहिए।